दोस्तों, आपका स्वागत है फिर से हमारे एक वीडियो में। तो भाई, जैसा एक वीडियो में मैंने इसका अपलोड किया था तो उसमें एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई इसके बाजे का जो है ये बोट अवंती बार 2400 प्रो, इसका भाई क्वालिटी कैसी है, मतलब इसकी म्यूज़िक क्वालिटी कैसी है, बेस इसका कैसा है और इसका मतलब वॉल्यूम क्या है, साउंड प्रेफरेंस क्या है इसका। तो भाई उसी को आज मैं आपको शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो के लास्ट तक का बने रहिएगा और मैं इसको निकालता हूँ। भाई मैं चला गया था कुछ दिन के लिए बाहर, इस वजह से मैंने इसे पैक करके रख दिया था। तो भाई बिल्कुल अच्छे से इसको पैक करके मैंने डिब्बे में रख दिया था और अब मैं इसे निकालता हूँ आपके सामने एक एक करके। तो भाई सबसे पहले आएगा अपना, ये देखिए। तो भाई ये है अपना सैटेलाइट, 2 सैटेलाइट हैं। इसको सबसे पहले निकालते हैं। ये एक और ये दो सैटेलाइट हैं और ये है अपना साउंड बार। तो इसको भी निकालते हैं अब। भाई ये अपना साउंड बार आ गया, ये देखिए इतना लंबा। और इसी के पीछे इसके सारे फंक्शंस हैं। ये लेफ्ट सैटेलाइट बीच में लगेगा और राइट सैटेलाइट रेड में लगेगा, वाइट और रेड में लगना है। तो इसको निकालते हैं अभी हम। इसको रख देते हैं इधर अपना। और ये अपना आ जाता है रिमोट, इसको भी रख देते हैं इधर तरफ। और ये अपना आ जाता है सब वूफर। भाई सब वूफर को निकालने हैं। भाई ये आया अपना सब वूफर। ये देखिए भाई बिल्कुल अच्छे से इसको पन्नी में पैक कर दिया था। तो भाई मेरा मानना ये है कि कोई भी चीज़ को आप अगर अच्छे से उसकी देख रेख करेंगे तो भाई वो उसकी लाइफ ज़्यादा बढ़ जाती है। बस इसीलिए भाई कोई भी चीज़ हो, XYZ कोई भी चीज़ हो आपके पास, आप उसकी केयर कीजिए तो उसकी लाइफ बढ़ जाएगी, दोगुना लाइफ हो जाती है उसकी। तो ये अपना आ गया, ये देखिए ये अपना सबवूफर। ठीक, ये बोट का साइन है और ये सब अपने इंस्ट्रक्शन है, ये पन्नी इसमें जाएगी। ये अपना वो है कैसे यूज़ करना है इसको, हाउ टू इंस्टॉल टीवी। तो इससे अभी टॉपिक अपना ये है, अपनी टॉपिक ये है आपको इसकी साउंड क्वालिटी चेक सुनाना है। और भाई अगर वीडियो की क्वालिटी अगर अच्छी ना लग रही हो तो भाई उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, क्योंकि भाई मैं मोबाइल से ही वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ और ना मेरे पास माइक है ना ही मेरे पास कोई अच्छा कैमरा है भाई। तो इसीलिए उसके लिए आप सॉरी। बाकी आप जैसा आपको मतलब इसमें फील हो रहा हो, मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन भाई क्या करें भाई, माइक और अच्छे कैमरे का बात ही अलग होता है। पर कोई बात नहीं, मैं अभी इसी से ही आपको साउंड उस क्वालिटी इसकी आपकी चेक करा के दिखाता हूँ और आपको फिर आप रियलाइज़ करिएगा कि कैसे अपने फ़ोन से मैंने रिकॉर्ड करके ये वीडियो अपलोड करूँगा। तो आप लोग देखिएगा। अब इसको करते हैं इंस्टॉल। तो भाई यही जगह इंस्टॉल करेंगे, डब्बा करते किनारे। तो भाई अब सब वूफर के वायर को मैं लगाने जा रहा हूँ इसमें। ये लगेगा अपने, आपको दिखा देता हूँ। ये अपना जाएगा, ये अपना जाएगा येलो वाले में। ये आपको SW लिखा दिख रहा है, ये येलो। आपको समझ में आया तो आप इसका ये भी चेक कर सकते हैं, नंबरिंग।
कलर भी इसका कलर दिया गया है। तो भाई ये जाएगा सबवूफर इसमें। ओके, ये गया, ये अपना सबवूफर लग चुका है। और अब इसमें लगेगा सैटेलाइट। ये है अपना सैटेलाइट। भाई ये लेफ्ट वाला सैटेलाइट है। ये सैटेलाइट आएगा इस तरफ। ओके, और ये आया अपना, ये वाइट में जाएगा। ये लीजिए, एक लग गया। अब भाई ये दूसरा आएगा। ये आया अपना दूसरा वाला सैटेलाइट। ये अपना जाएगा राइट में, राइट हैंड साइड। भाई इसको इधर रखते हैं, जस्ट इसी के बगल में। और ये अपना आएगा यहाँ तक ऐसे। ओके, अब इसको भी कर देते हैं बस। अब भाई ये अपना पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। और ये कुछ ऐसा लुक आएगा। ओके, और ये आपको अच्छे से दिखाता हूँ। भाई ये देखिए, ये है अपना सबवूफर, ये है अपना सैटेलाइट, और ये है अपना साउंड बार, ये सेकंड सैटेलाइट, और ये है अपना रिमोट। भाई कुछ नहीं करना है इसको। अब इसको सिर्फ, ये प्लग है, इसको प्लग में लगा देंगे और देखिएगा फिर यहाँ पे लाइट आ जाएगी। और ये चालू किया और ये लाइट आ गई है। अब इसको ऑन ऑफ करेंगे। इसको बटन से, ये जो रेड वाला बटन है इसको दबाएंगे और ये ऑन हो जाएगा। या चाहे आप इसके यहाँ पर भी वो फंक्शन दिया गया है, या चाहे ये वाला बटन दबा दीजिए और इसमें भी बटन दिया जाता है इसको ऑन ऑफ करने के लिए। तो अभी मैं आपको फ़िलहाल रिमोट से करके दिखाता हूँ। तो ये मैंने बटन दबाया और ये देखिए 25 तक का साउंड गया इसका। और आप जैसे कि इसका आप, इसमें आपको सब फंक्शन दिए गए हैं। जैसे ये ट्राइबल, आप इसका प्लस माइनस कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। बेस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये इक्वलाइज़र मोड है, इक्वलाइज़र मोड। भाई इसमें कितने मोड मिलते हैं इक्वलाइज़र में? एक मिलते हैं, 1 2 3 4 5। और इस इक्वलाइज़र में 5 मोड्स मिलते हैं आपको। 5 मोड से आप आराम से इसका मज़ा ले सकते हैं। भाई अभी मैं आपको ये सेकंड मोड पे दिखाता हूँ। ये रॉक मोड है। भाई मैं जब भी गाना बजाऊँ तब भी इसी मोड पे बजाता हूँ। इससे मतलब अच्छी क्वालिटी में इसका साउंड वो होता है। तो मैं आपको भी कनेक्ट करके गाना सुनाता हूँ। तो भाई करते हैं अब गाने को स्टार्ट, और आप लोग इसका साउंड क्वालिटी सुनाते हैं। जबकि अभी 25 पर है और भाई इसका वॉल्यूम 50 तक जाता है। आपको दिखा देता हूँ मैं वॉल्यूम इसका, देखिएगा। 25 पर है, 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50। भाई इसकी वॉल्यूम 50 तक जाती है, ठीक। और मैं इसका आधा, इसको 25 पर रखूँगा। ये मैं इसको 25 पर लेके आता हूँ। और ये बस, और ये 25 पर ही रहेगा। ठीक, और 25 पर ही आपको इतनी तेज वॉल्यूम आएगी। तो भाई सोचिएगा आप लोग 50 पर क्या होगा, ठीक। 50 पर भाई पूरा रूम मेरा जो है वो पूरा भनभनाने लगता है। ये समझ लीजिए कि दीवारों में जैसे भूकंप आ जाता है। तो आपको दिखाता हूँ मैं।